अरे वाह, देखो तो कैसी चमक रही है मेरी चूड़ियाँ। धूप में सूखकर और भी सुंदर लग रही हैं। आज तो जरूर सब मेरी दुकान पर आएंगे। एक बड़े पेड़ के नीचे रानो चिड़िया ने अपनी छोटी सी दुकान बनाई थी। जंगल में सिर्फ रानो ही नहीं बल्कि बबली कबूतरी और हरियाली तोती भी चूड़ियाँ बेचती थीं। लेकिन रानो की बनाई चूड़ियाँ सबसे अलग और सुंदर होती। अरे रानो, तेरी चूड़ियाँ तो सच में सबसे सुंदर होती हैं। देख, इनकी चमक देखकर ही मन खुश हो जाता है। बिल्कुल सही कह रही हो बबली बहन। लगता है जैसे किसी ने इंद्रधनुष को तोड़कर तेरी टोकरी में भर दिया हो। हम तो कभी कभी खाली ही बैठ जाते हैं, लेकिन तेरी दुकान पर हमेशा भीड़ रहती है। अरे नहीं नहीं, ऐसा मत कहो। तुम्हारी चूड़ियाँ भी बहुत अच्छी होती हैं। जंगल के एक कोने में कालू कौवा और गोरी कौवी की कबाड़ की दुकान थी। उन्हें रानो की बढ़ती दुकानदारी बिल्कुल पसंद नहीं थी। देखा गोरी, सब रानो से ही चूड़ियाँ खरीद रही हैं। हमारी दुकान की ओर तो जैसे कोई आता ही नहीं। अरे कालू, कौन खरीदेगा तेरे ये कबाड़ का सामान? टूटी फ्रिज, फटी रद्दी, टीन के डब्बे, इनका करेगा कौन क्या? ये चूड़ियाँ नहीं है जो चमकती है, लोगों का मन खुश कर देती हैं। चुप कर गोरी, तू समझती नहीं है। ये कबाड़ ही असली सोना है। इंसानों की बस्ती में देखना, कबाड़ का काम करने वालों के पास कितना पैसा होता है। मालिक लोग कबाड़ बेच बेच कर शादियों में लाखों रुपए लुटाते हैं। डीजे बजता है, रेड बुल की बोतलें बहती हैं, पिस्ते की लोज और महंगे पकवान सजते हैं। हमारा भी काम जमेगा एक दिन। हाँ, तू सही कह रहा है। मैंने भी देखा है, इंसानों की बस्ती वाले कबाड़ी मालिक अपनी बेटियों की शादी में इतना पैसा खर्च करते हैं कि पूरा मोहल्ला बात करता है। महंगी मछलियाँ, मिठाई के पहाड़ और गाड़ियों की कतारें। सच कहूँ, तेरी इस दुकान में तो ऐसी ही खुशबू आनी चाहिए थी, पर आती है बस सड़े कबाड़ की। बस यही तो मैं कह रहा हूँ। अगर मैं भी इस जंगल में सबको कबाड़ का शौकीन बना दूं, तो देखना गोरी, हम भी इंसानों के उन कबाड़ी मालिकों की तरह शानो शौकत से जिएंगे। लेकिन रानो चिड़िया, उसकी दुकान बीच में कांटे की तरह चुभ रही है। जब तक उसकी रंग बिरंगी चूड़ियाँ बिकती रहेंगी, कोई हमारे कबाड़ को हाथ नहीं लगाएगा। तो फिर करना क्या होगा? कुछ करना पड़ेगा। अगर उसकी चूड़ियाँ टूट जाएंगी तो सब उसके पास जाना छोड़ देंगे। तब मजबूरी में सब हमारे कबाड़ से ही काम चलाएंगे। और उस दिन गोरी, हमारी किस्मत भी इंसानी कबाड़ी मालिकों जैसी चमक उठेगी। दोनों ने ठान लिया कि रानो की रंग बिरंगी चूड़ियों को हर हाल में बर्बाद करना है। रानो चिड़िया ने रात भर मेहनत करके नई नई चूड़ियाँ बनाई थी और धूप में सुखा रखी थी। उसी वक्त झाड़ियों के पीछे से कालू कौवा धीरे धीरे दबे पांव निकलता है। उसकी नजर सीधे उन चमकदार चूड़ियों पर जाती है। देखो कैसे चमक रही हैं ये चूड़ियाँ। आज देखता हूँ रानो कैसे दुकान लगाएगी। कालू एक डंडा निकालता है और एक एक करके सारी चूड़ियाँ तोड़ने लगता है। कालू भागकर वहां से उड़ जाता है। कुछ देर बाद रानो लौटती है। हे भगवान, ये क्या हो गया? मेरी सारी मेहनत सब टूट गया। किसने किया होगा ये? उसी वक्त बबली कबूतरी उड़कर आती है। रानो, हिम्मत रखो। जिसमें भी ये किया होगा, ऊपर वाला उसका बुरा करेगा। हम सब तेरे साथ हैं। बबली बहन, शायद तू ठीक कह रही है। चूड़ियाँ टूट सकती हैं, पर मेरा हौसला नहीं टूटेगा। मैं फिर से शुरू करूंगी। रानो दुखी तो हुई, लेकिन हार नहीं मानी। उसने फिर से चूड़ियाँ बनाई और अगले दिन जंगल में दुकान लगाने आई। आओ आओ, रंग बिरंगी चूड़ियाँ ले लो। प्यार से बनाई, मेहनत से सजाई चूड़ियाँ, हर रंग की, हर साइज की। तुम्हारे पंखों पर खनकेंगी, तुम्हारे दिल को भाएंगी। रानो चिड़िया की आवाज सुनकर बिंदिया चिड़िया वहां आती हैं। अरे रानो, क्या मेरे नन्हे नन्हे पंजों के लिए भी कुछ है? बड़ी बड़ी चूड़ियाँ तो मुझसे संभलेंगी नहीं। हाँ हाँ, तेरे लिए मैंने खास छोटी छोटी चूड़ियाँ बनाई हैं। देख,
ये रंग बिरंगी, बिल्कुल तेरे जैसी चंचल। वही अपनी कबाड़ की दुकान से कालू कौआ रानू की दुकान पर लगी भीड़ देख रहा था। सब उसी की चूड़ियाँ खरीद रहे हैं, कुछ तो करना होगा। कालू ने पास खड़ी गोरी कौवी को इशारा किया। गोरी, सुनो मेरी बात, तुम अभी रानो की दुकान पर जाओ और वहाँ से चूड़ियाँ खरीद लाओ। क्या मैं उसकी चूड़ियां खरीदूं? अरे मूर्ख, बात समझा कर। चूड़ियाँ खरीद कर यहाँ लाओ, फिर हम उन्हें तोड़ देंगे। आहा, और फिर सबको दिखाएंगे कि देखो देखो रानो की चूड़ियां कितनी कमजोर है। हाँ, यही तो असली चाल है। ग्राहक उस पर से भरोसा उठाएंगे और फिर हमारी दुकान पर आएंगे। गोरी कौवी चुपके से रानो की दुकान पर पहुंची। अरे रानो बहन, तुम्हारी चूड़ियां तो कमाल की हैं। अरे वाह, देखो तुम्हें कौन सा रंग पसंद है? लाल, नीली, हरी, पीली।